मेरे YouTube चैनल में आपका स्वागत है। जो लोग अभी भी सब्सक्राइब नहीं किया हो वो सब्सक्राइब कर देना मेरे चैनल को, और वीडियो देखने के बाद लाइक कर देना ऐसे वीडियो देखने के लिए। तो आज मेरे पास जो है ये सैमसंग का माइक्रो सोल्डरिंग आयरन, AC सोल्डरिंग आयरन है क्या AC है। चलिए इस वीडियो के अंदर वो हम लोग देख लेते हैं। तो ये है सैमसंग का टेम्परेचर रेगुलेटेड सोल्डरिंग आयरन। आप ये देख सकते हैं, यहाँ पर सैमसंग लिखा हुआ है और यहाँ पर लिखा हुआ है हाई एफिशिएंसी, लॉन्गर लाइफ एंड सेफ एंड फास्ट। तो ये जो सोल्डरिंग आयरन है ये 12 वाट के है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, ये जो बॉक्स है यहाँ पर हम देख लेते हैं क्या क्या कुछ लिखा हुआ है। शायद ये जो लिखा हुआ है यहाँ पर कुछ हैंड राइटिंग है, ये देख के आप अंदाजा कर सकते हैं ये मैं लोकल मार्केट से ख़रीदा। तो यहाँ पर 1 यूनिट लिखा हुआ है, MRP रिलीज कुछ भी नहीं लिखा है। यहाँ पर लिखा है श्री बालाजी इलेक्ट्रॉनिक्स इंडिया। तो ये सैमसंग का प्रोडक्ट है। यहाँ पर सैमसंग सोल्डरिंग आयरन यहाँ पर भी सेम ही है, 12 वाट लिखा हुआ है, यहाँ पर सेम ही है और पीछे कुछ नहीं है। तो ये जो पैक है ये सील है, आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर सेलो टेप के ज़रिए ये सील किया गया। तो यहाँ पर तीनों तरफ सील है। तो चलिए सील को हम ब्रेक कर लेते हैं। ये जो है बॉक्स के अंदर जो है यहाँ पर कुछ इस टाइप का आपका पैकेजिंग मिलता है, जो कुछ सुंदर सा पैकिंग में आया है। तो चलिए इसको देख लेते हैं। इसके अंदर है मेन यूनिट, जो वेरिएबल वोल्टेज सिस्टम और टेम्परेचर कंट्रोल के साथ के अंदर एक ट्रांसफार्मर भी होता है इसके अंदर। तो चलिए इसको हम यहाँ पर रखते हैं। और इसके अंदर और एक हीटिंग एलिमेंट है, ये जो है सोल्डरिंग आयरन है और ये जो है हीटिंग एलिमेंट के साथ आता है, ये सेट होता है। कभी भी आपका जो हीटिंग एलिमेंट ख़राब हो जाए तो इसका टोटली चेंज करना पड़ता है। इसकी जो प्राइस होता है 12 वाट का वो अराउंड 55 से लेके 70, 80, 90 तक हो सकता है। ये आपका वेरी करता है आप किस कंपनी का सोल्डरिंग जो एलिमेंट है ये ले रहा हो। तो ये उसका ऊपर डिपेंड करता है, इसके क्वालिटी ऊपर डिपेंड करता है। तो इसका प्राइस इंक्रीज़ और डिक्रीज़ करता है। तो चलिए मैं इस पैकेट को साइड में रखता हूँ। मैं जो फोकस करूँगा, सबसे आगे जो फोकस करूँगा पावर सप्लाई, तो ये है और मेन यूनिट। तो चलिए इसको देख लेते हैं। यहाँ पर मैं फोकस करके दिखा दूँगा। यहाँ पर एक पावर बटन है, एक SRC पोर्ट है, एक पोटेंशियोमीटर है जो वोल्टेज यहाँ पर हाई लिखा है, यहाँ पर लो लिखा है। तो ये जो है टेम्परेचर कंट्रोल के साथ आते हैं। यहाँ पर ब्रांडिंग है सैमसंग। तो मैं ये चीज़ बता दूँ, ये मैंने जितने सारे कंपनी के चीज़ देखे हैं उसमें ये सेमी होता है, जो बॉक्स कंटेंट है ये सेमी रहता है, मगर जो यहाँ पर जो ब्रांडिंग नेम है वो चेंज किया जाता है। तो ये मैं ये नहीं कह सकते जो ये ओरिजिनल सैमसंग का ही प्रोडक्ट है, और मैं ये भी देखा हुआ सेमी प्रोडक्ट है। ओनली जो स्टैम्प है वो चेंज है क्विक। तो मैं क्विक नहीं लिया बिकॉज प्राइस जो था वो 350 था, मैं 250 में लिया। ये जो 250 में आराम से आपको मार्केट में मिल जाएगा। वारंटी और गारंटी कोई भी नहीं होता है। अगर आप कोई भी डिटेलर के पास में से लेता हो तो ये इसका वारंटी शायद आपको मिल जाए। तो चलिए इसको हम खोल लेते हैं। तो ये है ओरिजिनल पैकेजिंग। तो ये जो है पावर केबल है, ये पावर केबल इतना ज़्यादा बड़े नहीं है, मगर जो पावर केबल का क्वालिटी है वो बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट है। तो इस वाले जो आता है इसके लिए काफ़ी है। ये कुछ नहीं करना है, जो वोल्टेज रेगुलेटर होता है और जो मेन यूनिट जो है SRC पोर्ट है, तो SRC पोर्ट के आपका इसका अटैच करना है। उसके बाद इसको यहाँ पर रखना है और ये जो मेन वायर है इसको मेन पावर सप्लाई से आपको कनेक्ट करना है। तो चलिए इसको हम कनेक्ट कर लेते हैं। तो मैं आपका सुविधा के लिए ये इसको खड़ा कर दिया। तो चलिए इसको हम यहाँ पर
पावर देते हैं। तो ये पावर मैंने दिया, मगर इसमें कोई पावर नहीं है। इसको ऑन कर लेते हैं। तो चलिए, इसको पावर आ गया है, इसको दोबारा ऑफ कर लेते हैं। तो ये जो है थोड़ा थोड़ा करके इसको एडजस्ट करना है। तो इसको मत पूरा हाई पे दे, तो इसका जो हीटिंग एलिमेंट है वो शायद जल सकता है। तो इसको थोड़े लो कर दे। तो इसके जो आउटपुट है ये मैं दिखाने जा रहा हूँ, तो इसके कितना आउटपुट देता है। चलिए इसको आउटपुट चेक कर लेते हैं। इसके जो आउटपुट वोल्टेज है वो टेस्ट करने के लिए इसको एक मल्टीमीटर का ज़रूरत होगा। जो कोई भी टाइप का डिजिटल मल्टीमीटर हो या एनालॉग हो, मगर सेंसिटिविटी डिजिटल का ही बहुत ज़्यादा होता है, तो डिजिटल यूज़ कर लेना। तो यहाँ पर इस वाले जो है ये मस्टेक का मल्टीमीटर है। मैं यहाँ पर जूम करके दिखा लेता हूँ। इस वाले जो पोर्ट है यहाँ पर मैं एक ऐसा जो सॉकेट है तो इसको कनेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद यहाँ पर जो वायर है, तो मैं एक चीज़ बता दूँ, यहाँ पर जो आउटपुट होता है वो डीसी नहीं होता है, वो एसी ही होता है। यहाँ पर जो डायक और ट्रायक की मदद से इसके जो वोल्टेज है वो रेगुलेट किया जाता है। तो ये जो आउटपुट है वो एसी होता है। मैं यहाँ पर टेस्ट करके दिखा दूंगा जो एसी है और नहीं है। मेरे ख्याल से इसके जो आउटपुट है ये डीसी नहीं है, ये एसी है। तो चलिए इसको हम फर्स्ट में देखते हैं कितना रीडिंग हमें मिलता है। रीडिंग कुछ गलत आने पर ये जो है माना जाएगा जो ये आउटपुट है वो डीसी है। तो चलिए इसको हम टेस्ट कर लेते हैं। तो मैं यहाँ पर पावर दे रहा हूँ, तो मैं पावर दिया। यहाँ पर आप देख सकते हैं जो वोल्टेज है वो 11 पॉइंट कुछ फ्लक्चुएशन हो सकता है या फिर लूज कनेक्शन से। तो वोल्टेज जो है वो अराउंड 11.8 है। तो इसको हम कभी कभी ये घट रहा है, तो चलिए इसको लूज कनेक्शन हो रहा है, तो ये स्टेबल हो गया। तो 10.8 में यहाँ पर इसको कम कर रहा हूँ, तो ये जो वोल्टेज है वो गिर रहा है 7.8। तो ये मैं एक चीज़ बता दूँ, जो आउटपुट वोल्टेज है वो 7.8 के मतलब जो यहाँ पर लोड देने के बाद 7.8 नहीं होगा, वहाँ पर जो वोल्टेज है वो गिरते गिरते 7.8 नहीं 5 हो सकता है। तो यहाँ पर कुछ प्रॉब्लम हो रहा है यहाँ पर। तो ये 7.7 है। तो चलिए इसको हम बढ़ा लेते हैं। तो 8, 9, 10, 11, 12, 14, 15, 16 तक ये जा रहा है। तो मैं एक चीज़ बता दूं, जो 16 जा रहा है वो लोड पड़ने पर गिरता है। तो गिरने के बाद ये जो आउटपुट होता है बेसिकली 12 वोल्ट के अराउंड आता है। तो ये जो मेनली जो इस टाइप के जो मैं ऑफ कर दे रहा हूँ, तो इस टाइप के जो जितने सारे जो सोल्डरिंग आयरन आते हैं वो 12 वोल्ट पर ही काम करता है, 12 से लेकर 13, 14। तो ये जो आउटपुट है 14, इतना मत दे, इसको थोड़ा कम कर ले जिसमें ये जल ना जाए। तो इसको यहाँ पर मैं खोल के यहाँ पर मेन जो यूनिट है इसको रखता हूँ इस साइड में। तो चलिए मल्टीमीटर को रखते हैं उस साइड में। उसके बाद इसको हम देख लेते हैं, इसको जो यहाँ पर कनेक्ट करना होता है। उसके बाद ये जो है इसको यहाँ पर लगाना होता है। तो यही है जो इसके बेसिकली जो वर्किंग। तो मेरे पास में कोई टेम्परेचर देखने के लिए कोई डिवाइस नहीं है, तो ये मैं नहीं देख सकता जो इसमें कितने ज़्यादा टेम्परेचर राइज कर रहा है। तो उस आने वाले वीडियो में शायद मैं ये दिखा सकता हूँ उसके जो टेम्परेचर कितना है। तो चलिए इस वीडियो के यहाँ पर ही हम एंड करते हैं।